हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका पागल में। और इस वीडियो में हम आपको 10 बैकग्राउंड म्यूज़िक और 10 बैकग्राउंड लाइट देने वाले हैं, जिसको आप अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हैं, पैसे अर्न कर सकते हैं। चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो। तो यहाँ पे एक नहीं 4 अकाउंट यूज़ कर रहे हैं जिली का, चारों से हम अर्निंग करते हैं। यहाँ पे हम पहला अकाउंट अपना खोल लेते हैं जो कि वही पागल नाम से है और इस पे 379 मिलियन जे पॉइंट है। इसका टोटल अर्निंग दिखा देते हैं। इसका टोटल अर्निंग आप देख सकते हैं 1,26,000। और इस अकाउंट पे इस तरह के कुछ जोक्स बनाते हैं, जैसे आप देख सकते हैं इसके बैकग्राउंड में जो म्यूज़िक चल रहा है वही बैकग्राउंड म्यूज़िक, और जो लाइट इस पर दिया हुआ है वही बैकग्राउंड लाइट हम आपको वीडियो में देने वाले। उसी तरह ये हमारा दूसरा अकाउंट है वो गधे नाम से, और ये लेवल 1 में है और 160 मिलियन जे पॉइंट इस पर भी है, जिसका टोटल अर्निंग आप देख सकते हैं 53,413 रुपये और 272 रुपये विड्रॉल अमाउंट है। तो ये इस तरह के जुक्स बनाए हैं हम। इसके बैकग्राउंड में म्यूज़िक और लाइट जो चल रहा है वो अभी आपको हम देंगे, जिसका यूज़ करके आप वीडियो बना सकते हैं और पैसे कमा सकते हैं। किसी के हो न सकेंगे। Oh my God.